السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلت قال ثم قرأ وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد أخرجه البخاري في كتاب التفسير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ اللہ رب العالمین حکم الحاکمین کے لیے بے شمار تعریف، توصیف، بڑائی اور بزرگی، جس کے دونوں انگلیوں کے درمیان دنیا کے سارے انسانوں کی جانیں ہیں، وہ جب چاہے جسے موت دے دے، جب چاہے جسے زندگی دے دے، ساری کائنات پر تصرف کا حق صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو ہے۔ بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء اور رسول علیہم الصلوۃ والسلام پر، بالخصوص اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے انسانیت کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے بے شمار تکالیف اور دکھ کو برداشت کیے۔ اسلامی بزرگوں، بھائیوں اور دوستوں، اسلامی ماؤں اور بہنوں، مسنون خطبے کے بعد جو بات یا جس موضوع کے تحت میں کچھ گفتگو اپنے لیے، سب کے لیے کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے ظلم کا انجام، یا ظلم کی مذمت بھی کہا جا سکتا ہے۔ بزرگوں اور بھائیوں، سب سے پہلے یہ جان لیتے ہیں کہ ظلم کہا کسے جاتا ہے۔ یہ لفظ قرآن میں بھی استعمال ہے، یہ لفظ حدیث میں بھی استعمال ہے، لیکن اس کو جاننے کے لیے ہم عمومی طور پر اس کو دو قسموں میں منقسم کرتے ہیں۔ نمبر ایک، اللہ کے ساتھ ظلم۔ نمبر دو، بندوں کے ساتھ ظلم۔ اور بندوں کے ساتھ اللہ کی ساری مخلوقات اس میں شامل ہو گئی۔ ظلم کی عمومی تفسیر جو عام طور پر محدثین نے، مفسرین نے کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ الظلم وضع الشیء علی غیر محلہ۔ ظلم اس کو کہا جاتا ہے کہ ایک چیز کو اس کے مقام سے ہٹا کے دوسرے مقام پر رکھ دیا جائے، اس کی جگہ سے ہٹا کر دوسری جگہ پر رکھ دیا جائے۔ اس کی مثال میں آپ کے سامنے دے دوں قرآن کی روشنی میں، کہ قرآن نے شرک کو ظلم عظیم کیوں کہا ہے۔ جب لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا یا بنی لا تشرک باللہ، اے میرے بیٹے، اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا، اللہ کا کوئی پارٹنر نہیں بنانا، اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو اس جیسا نہیں سمجھنا، اس کا کوئی ہمسر اور ساجی نہیں سمجھنا، ان الشرک لظلم عظیم، اس لیے کہ یا بلا شبہ شرک یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ دنیا میں سب سے بڑا ظلم کیا ہے؟ شرک ہے۔ قرآن مجید اس کی گواہی دیتا ہے، قرآن مجید اس بات پر شاہد ہے۔
बुजुर्गों और भाइयों, अब अगर जुल्म की तारीफ में हम जाएं तो आपको ये बात मालूम होगी, आपको ये पता चलेगा कि लोगों को क्या चाहिए था, अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह को अपना हाजत रवा, मुश्किल कुशा सब कुछ उसी को समझें, इबादत उसी की करें, लव उसी से लगाएं, जरूरियात उसी से पूरी करें। लेकिन दुनिया के लोगों ने क्या किया, अल्लाह के साथ दूसरे को भी शरीक ठहरा दिया, दूसरों से भी अपनी हाजतें मांगने लगे, दूसरों से भी मुश्किल कुशाई करने लगे, दूसरों की इबादत करने लगे, पत्थरों की मूर्तियां बना लिया और उसको अपना माबूद हकीकी समझ लिया, उसकी पूजा और पाठ करने लगे, तो यही जुल्म हो गया। क्यों? इबादत अल्लाह की होनी चाहिए थी। सब कुछ अपनी जरूरियात का मरकज अगर समझना चाहिए था तो अल्लाह को समझना चाहिए था, लेकिन जुल्म लोगों ने यह किया कि अल्लाह को छोड़ करके वो मकाम उन्होंने बंदों को दे दिया या अल्लाह को दिया और उसके साथ बंदों को भी मकाम दे दिया। जबकि अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाहि वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद, ऐ लोगो तुम सब के सब अल्लाह के दर के भिखारी हो, मोहताज हो, फकीर हो अल्लाह के सामने। वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद, अल्लाह वो बेनियाज है, तारीफों वाला है। किसी शायर ने कहा है, खुदा फरमा चुका कुरान के अंदर है उसके मोहताज सब पीरो पैगंबर। तो सारे लोग किसके मोहताज हैं? अल्लाह के मोहताज हैं। अंबिया हो, रसूल हो, औलिया हो, दीगर अल्लाह के बंदे बंदियां हो, ये सब किसके मोहताज हैं? अल्लाह के मोहताज हैं। या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह वल्लाहु वल गनीउल हमीद, सब अल्लाह के मोहताज हैं, सब अल्लाह के दर के भिखारी हैं, अल्लाह के सामने किसी की कोई हैसियत नहीं है। और यह वादा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम बनी नौए इंसान से आलमे गहवारा में ले लिया था। पढ़िए कुरान मजीद, सूरह बकरा वगैरह की आयत। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबसे पहले जितनी मखलूक दुनिया में पैदा होने वाली है, जितने इंसान जिन्नात दुनिया में पैदा होने वाले हैं, सारे लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया, उनकी तख्लीक की। और उसके बाद अल्लाह ने फरमाया, अलस्तु बिरब्बिकुम, ऐ लोगो ये बताओ क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? कालू बला, सब लोगों ने कहा कि हां यकीनन आप हमारे रब हैं, आप हमारे पालनहार हैं, आप परस्तिश आपकी की जाएगी, आप हमारे पालने वाले हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा था कि दुनिया में जब तुम जाओगे तो मेरे इस वादे को भूल जाओगे, ये वादा तुम्हें याद नहीं रहेगा। मैं अंबियाए किराम का, रसूलों का सिलसिला जारू करूंगा और भेजूंगा उनको तुम्हारे दरमियान, ताकि वो जाके तुम्हें तुम्हारा वादा याद दिलाएं कि तुमने अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहा था भला हां आप हमारे रब हैं, इबादत आपकी की जाएगी, परस्तिश आपकी की जाएगी, सारी जरूरियात की तकमील आपसे की जाएगी, आपके जैसा किसी को नहीं माना जाएगा जो आपकी सिफात और खासियतें हैं। अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम इसीलिए आए और उन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस वादे को याद दिलाया। तो यह जुल्म बहुत बड़ा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ दूसरों को शरीक करना। वदउ शय अला गैरी महल्ली, इतना जानने के बाद अल्लाह के साथ जुल्म, उसके बाद आइए चलते हैं बंदों और दीगर मखलूकात के साथ जुल्म। मैंने जो हदीस आपके सामने पढ़ी है, हदीस के रावी अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाहा लयुम्ली लिज़्ज़ालिम, अल्लाह रब्बुल आलमीन जालिम को मोहलत देता है इस दुनिया में। जो भी आदमी जुल्म करता है अल्लाह रब्बुल आलमीन फौरन उसको पकड़ता नहीं है, ऐसा बहुत कम होता है। जो आदमी जुल्म करता है जालिम को अल्लाह रब्बुल आलमीन मोहलत देता है, छूट देता है।
حَتَّى اِذَا أَخَذَهُ لَمْ يُفْلِتْ. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب اللہ رب العالمین اس کو پکڑ لیتا ہے تو پھر اس کو مہلت نہیں دیتا, پھر چھوٹ نہیں دیتا. چھوٹ دیا اگر وہ سمجھ گیا ٹھیک ہے, اپنی اصلاح کر لی ٹھیک ہے, لیکن جب وہ اس بات کے لائق ہو گیا کہ اب اس کا ظلم بہت زیادہ پڑ گیا, پانی سر سے اونچا ہو گیا, تو اللہ رب العالمین اس کو جب پکڑ لیتا ہے لم یفلت ہو, تو اللہ رب العالمین ظالم کو مہلت نہیں دیتا. اس دنیا میں بڑے بڑے ظالم آئے, فرعون آیا, آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے بنی اسرائیل کو اس نے کتنا زیادہ ستایا, کتنا زیادہ پریشان کیا. اسی دنیا میں شداد آیا, اسی دنیا میں قارون آیا, وہ تکبر کی وجہ سے اللہ رب العالمین کے ساتھ ظلم کرتے ہوئے اپنی چادر کو زمین میں گھسیٹتے ہوئے چل رہا تھا, اللہ رب العالمین نے اس کو قیامت کی صبح تک زمین میں دھسا دیا. تو یہ ظالم کا انجام ہوتا ہے. ایک شاعر کا قول ہے کہ ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتی نہیں, ناؤ کاغذ کی کبھی چلتی نہیں. ظلم زیادہ دن تک نہیں چلتا, چاہے وہ ظلم بندوں کا آپس میں ایک دوسرے سے ہو, لین دین کا ہو, زمین کا ہو, جائیداد کا ہو, دوسرے کے حقوق کو غصب کرنے کا ہو, یا اور بھی کوئی ظلم ہو, یا اسی طریقے سے ایک حاکم وقت ہے, ایک بادشاہ ہے, وہ اپنی رعایا کے اوپر ظلم کرتا ہے, تو بھی اس کا ظلم زیادہ دن تک چلنے والا نہیں ہے. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے سامنے فرعون دریائے نیل میں غرق ہو گیا اور آخر میں چلایا ہم ایمان لائے, ہم رب العالمین پہ اوپر ایمان لائے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب غرغرے کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے, جان نکلنے کی کیفیت پیدا ہوتی ہے, تب آدمی بہانہ کرتا ہے کہ ہم ایمان لائے. ایسی حالت میں یہ ایمان اللہ رب العالمین کے نزدیک قابل قبول نہیں ہوتا. اس سے پہلے تو ایمان قابل قبول ہے. غرغرہ کی کیفیت پیدا ہو جائے, جان حلقوم کو آ گئی, اب نکلنے لگا, ڈوبنے لگا, تو فرعون کہتا ہے کہ ہم ایمان لائے رب العالمین پر. اللہ نے فرمایا نہیں, اب تیرا ایمان قابل قبول نہیں رہا. نہیں, اس کا ایمان قابل قبول رہا. نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے صحیح کے اندر نقل کیا ہے, اس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک حاکم ہے, وہ اپنی رعایا کا ذمہ دار ہے, اس کو چاہیے کہ رعایا کے ساتھ انصاف کرے, رعایا کے ساتھ ظلم نہ کرے. اگر وہ حاکم وقت رعایا کے ساتھ ظلم کرتا ہے, ناانصافی سے کام لیتا ہے, اس کو آرام دینے کے بجائے ان کو مختلف قسم کے ٹینشن اور تکالیف میں مبتلا کرتا ہے, اس کے لیے مختلف قسم کے قوانین بناتا ہے, تعصب کی نگاہ سے دیکھتا ہے, کہیں دوسرے کے خلاف اس کا استعمال قانون کا الگ ہوتا ہے, کسی کے لیے اس کا قانون الگ ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر یہ حاکم اپنی رعایا کے ساتھ انصاف نہیں کرے گا تو یہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں پوچھا جائے گا, سوال کیا جائے گا. اس سے سمجھ میں یہ آتا ہے کہ اس سے مراد جو سوال کیا جائے گا وہ کون حاکم ہوگا, جو مسلمان ہوگا, اور جو غیر مسلم ہے, اسلام والا نہیں ہے, اس کو دنیا میں زیادہ تک مہلت نہیں ملتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں ایک دن وہ دھر لیا جائے گا, دپوچ لیا جائے گا, پکڑ لیا جائے گا, اور آخرت میں اس کے لیے عذاب علیم ہے, دردناک عذاب اس کے لیے ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو حاکم وقت ہے اس کو چاہیے کہ اپنی رعایا کے ساتھ انصاف سے کام لے, ظلم نہ کرے, تشدد کے پہاڑ ان کے اوپر نہ توڑے. اگر وہ ایسا کرے گا اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اس سے سوال کیا جائے گا کہ تم کو ذمہ داری ملی تھی, بتاؤ کہ تم نے ذمہ داری کو کس طریقے سے نبھایا, صحیح نبھایا یا غلط نبھایا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک آدمی ہے, وہ اپنے پورے گھر کا
जिम्मेदार है, या कह लीजिए वह अपने कुंबे और कबीले का जिम्मेदार है। उसको चाहिए कि जितने लोग उसकी मातहती में हैं उनके साथ जुल्म ना करे, अदल से काम ले, इंसाफ से काम ले और उनके लिए तालीम और तरबियत का बेहतरीन इंतजाम करे। अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा व कूदुहा الناس والحجارة, ऐ ईमान वालों अपने आप को सबसे पहले वो अहलीकुम अपने अहलो अयाल को जहन्नम की आग से बचाओ, व कूदुहा الناس والحجارة जिसके ईंधन यही इंसान है और पत्थर हैं, इंसानों को डाला जाएगा, ये मूर्तियां ये पत्थर लोगों की रुसवाई के लिए डाला जाएगा कि देखो आज अल्लाह के सामने तुम्हारी इन माबूदों की कोई वकात और कोई हकीकत नहीं है। तो हर शख्स अपनी फैमिली का जिम्मेदार है। मैं बार बार के बात कहता हूं, आज दुनिया का सबसे बदनसीब शख्स वो है जो अपने बच्चों को इस बात के लायक ना बना दे, अपनी बच्चियों को इस बात के लायक ना बना दे कि मेरे जाने के बाद इस दुनिया में वो बच्चे या बच्चियां, वो बच्चा या बच्ची उसके लिए दुआए मगफरत कर सके। उससे ज्यादा बदनसीब कोई नहीं। बच्चों को, बच्चियों को अगर वो आलिम, आलिमा, अल्लामा, फहामा नहीं है तो कम से कम इतना तो चाहिए कि वो नमाज रोजा सही तरीके से कर सकें, उनका अकीदा सही हो, ईमान पर सही तौर पर कायम रहें और उसके साथ रब्बिग़फ़िरली वली वालिदैया के अल्फाज अपने वालिदैन के लिए कहा करें, उनके लिए मगफरत की दुआ करें। उससे ज्यादा बदनसीब शख्स कोई नहीं होगा। मेरे भाइयों, या अय्युहल्लज़ीन आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालों अपने आप को, अपने अहलो अयाल को जहन्नम की आग से बचाओ। मेरे बच्चे सुने, मेरी कौम से जवान सुने, मेरे कौम के अधेड़ उम्र के लोग सुने, मेरी कौम के बुजुर्ग सुने, मेरी कौम की बच्चियां सुने, मेरी कौम की खातिन सुने। आज हमारे लिए वक्त क्या है आप मुझसे ज्यादा जानते हैं, लेकिन आज इसी मस्जिद में अगर फज्र की नमाज का परसेंटेज लगा दिया जाए तो आप जान सकते हैं कि कितना परसेंटेज होगा। मेरे भाइयों, आज ये सोने का वक्त नहीं है, ये सोने का वक्त नहीं है, ये जागने का वक्त है। उठो, फज्र की नमाज में हाजिरी दो, उससे पहले हो सकता है तो हाजिर हो जाओ। उठो, अल्लाह जो तौफीक दे नमाज पढ़ो, अपने लिए, अपनी कौम के लिए, अपने कुंबा कबीले के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने मुस्तकबिल आने वाले बच्चों के लिए दुआएं करो अल्लाह रब्बुल आलमीन से। यह सोने का वक्त नहीं, यह जागने का वक्त है। आज हमारी कौम सो रही है, हम तरक्की के मैदान में पीछे होने जा रहे हैं, दीनी तरक्की में पीछे होते चले जा रहे हैं, दुनियावी तरक्की में दूसरों से पीछे होते चले जा रहे हैं। मुझे मौलाना अबुल कलाम आजाद का एक वाकया याद आता है कि एक मरतबा मौलाना अबुल कलाम आजाद रात के आखिरी हिस्से में जाग रहे थे। मौलाना आजाद को जागते हुए देखा किसने, चचा नेहरू ने। कहा कि मौलाना आपको अल्लाह ने इतनी सलाहियत से नवाजा है, इतना सब कुछ आपके पास है, आपके पास वहदा भी है, आप जाग रहे हैं इतनी रात को, ऐ तो सोने का वक्त है। तो मौलाना अबुल कलाम आजाद कहने लगे कि भाई बात ऐसी है, मैं इसलिए जाग रहा हूं कि मेरी कौम सो रही है और आप इसलिए सो रहे हो कि आपकी कौम जाग रही। हमें सबक लेना है, सीखना है। आज ये सोने का दौर नहीं है, आज ये जागने का दौर है, आज ये बैठने का दौर नहीं है, खड़े होने का दौर है। या अय्युहल्लज़ीन आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा व क़ूदुहा الناس والحجارة, मेरे भाइयों अपनी जिम्मेदारी को अदा करो। अगर शौहर नमाजी है तो बीवी को नमाज की तलकीन करे, बीवी नमाजी है तो शौहर को नमाज की तलकीन करे, अगर वो बेनमाजी है अपने बच्चों को उठाओ, खुद उठो, अपने बच्चों को बेदार करो, खुद बेदार हो, इस्लामी शायर पर अमल करो। ला इज्जत लना इल्ला बिल इस्लाम, हमें अगर इज्जत मिल सकती है तो इस्लाम की वजह से मिल सकती है, किसी और चीज की वजह से, दूसरों के पीछे भाग करके हाय दुनिया करके हमें इज्जत नहीं मिल सकती। इज्जत मिलेगी तो इस्लाम पर अमल करने की बदौलत मिलेगी।
तो फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि एक आदमी अपने घर का, अपने अहलो अयाल का जिम्मेदार है, वो अपनी जिम्मेदारी को अदा करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में उससे सवाल किया जाएगा, उससे पूछा जाएगा। फिर फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि एक नौकर है, खादिम है, वो अपने मालिक के माल का जिम्मेदार है। अगर उसका मालिक उसके हवाले दुकान मकान कोई चीज जाता है छोड़ करके, तो उसको चाहिए कि उसकी हिफाजत करे, उसके अंदर खयानत ना करे, और काम मेहनत से सलीके से करे, उसके अंदर जी ना चुराए, ड्यूटी को पूरी तौर पर अंजाम दे। अगर वो ऐसा नहीं करेगा, अपने मालिक के माल में खुर्द बुर्द करेगा या सही तौर से अपनी ड्यूटी को अंजाम नहीं देगा, कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में उससे भी पूछगछ होगी, उससे भी सवाल किया जाएगा। फिर फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक औरत है जो अपने शौहर के माल की जिम्मेदार है, शौहर घर से निकल जाता है सुबह सवेरे काम के लिए, कारोबार के लिए, ड्यूटी के लिए, औरत की जो घर की जिम्मेदारियां हैं उस जिम्मेदारी को अदा करे, बच्चों को अदब सिखाए, अच्छी तालीम और तरबियत दे। मुझे वाकया याद आता है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का, वालिदा क्या थी, नियतें थी बच्चे को अल्लाह की राह में वक्फ कर देंगे, ये दीन का सिपाही बनेगा, दीन का बहुत बड़ा आलिम बनेगा, दीन की खिदमत करेगा। बचपन में जब कुछ बड़े हुए तो आंख की रोशनी गायब हो गई, चली गई, मां बहुत परेशान हुई, या अल्लाह मैंने ये सोचा था कि मेरा ये बच्चा दीन के लिए वक्फ होगा, दीन की खिदमत करेगा, ये हाल हो गया, आंख की बिनाई चलेगी, उसके बगैर काम कैसे चलेगा, आंख की रोशनी चली गई। वो खातून तहज्जुद की नमाज में उठती थी, रात के आखिरी पहर में उठती थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करती थी कि अल्लाह ताला मेरी ये नियत थी, ये हो गया तो इसकी बिनाई वापस कर दे, इसकी आंख वापस कर दे। अल्लाह ताला ने उस खातून की दुआ को कबूल कर लिया, और कबूल करने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की निगाह को, उनकी आंख को वापस कर दिया, और उन्होंने वो खिदमत अंजाम दी कि काबा में, मस्जिद हराम में बैठ करके सही बुखारी को उन्होंने इस्तखारे के साथ चांदनी रात में हर हदीस लिखते वक्त दो दो रकात उन्होंने नमाज पढ़ी, और उसके बाद उस हदीस को उन्होंने कलमबंद किया, लिखा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह मुकाम और रुतबा दिया कि असहुल कुतुब बादा किताबुल्लाह अल बुखारी, दुनिया की तमाम किताबों में अगर कुरान मजीद के बाद किसी का दर्जा है तो वह सही बुखारी का दर्जा है। हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वालिदैन की दुआ औलाद के हक में बच्चों के सिलसिले में कबूल होती है। वालिदैन को बद्दुआ नहीं देना चाहिए, बच्चों को दुआ देनी चाहिए, उनकी दुआओं को अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल करता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत ये जिम्मेदार है अपने घर की, अपने शौहर के माल की, शौहर जहां नहीं पसंद करता या इजाजत नहीं देता वहां पर शौहर के माल को खर्च ना करे, जहां पर इजाजत है, जहां पर मिजाज है, वहीं पर शौहर के माल को खर्च करे। अगर वो ऐसा करेगी तो दूसरी हदीसों की रोशनी में उसको भी सवाब मिलेगा, शौहर को भी सवाब मिलेगा। शौहर को इसलिए सवाब मिलेगा कि वो कमा के लाया है, और औरत को इसलिए सवाब मिलेगा, बीवी को इसलिए सवाब मिलेगा कि बीवी ने अपने हाथ से उसके कमाए हुए माल को सही जगह पर खर्च किया है, क्यों सवाब उसको मिलेगा। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला इन्ना कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयती, सब के सब निगरा हैं, सब के सब निगहबान हैं, और सब के सब अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में सवाल किए जाएंगे, पूछे जाएंगे। लिहाजा मेरे भाइयों और बुजुर्गों, हमें यह गौर करना है कि हम किसी के साथ जुल्म ना करें, ना तो अल्लाह के साथ जुल्म हो, ना तो बंदों के साथ जुल्म हो। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला की एक रवायत है, कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस आदमी ने किसी दूसरे आदमी की एक बालिश्त जमीन भी जुल्म से ले लिया, कब्जा कर लिया, 7 जमीनों का तौक कयामत के दिन उसके गले में डाल दिया जाएगा।
अल्लाह अकबर, सात जमीनों का तौक गले में डाल दिया जाएगा। हमारे बहुत सारे अहबाब आप सुनेंगे, उनकी मिसालें हैं, उन्होंने ये कर लिया, उन्होंने ये कर लिया, नाजायज किसी की जमीन पर कब्जा कर लिया। अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला नुमा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना जुल्मा जुल्मातुन यौमल कयामा, कयामत के दिन जुल्म ये तारीकी ही तारीकी होगा, इसके अंदर रोशनी की कोई चीज नहीं होगी, ये तारीकी ही तारीकी होगा। और अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा की रवायत कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुआज़ इब्ने जबल रजी अल्लाह तआला नुहु को यमन का गवर्नर बना करके भेजा, गवर्नर इख्तियार था उनके हाथ में, कुछ करने का पावर था हुकूमती तौर पर उनके हाथ में, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नसीहत की थी, आपने फरमाया था, इत्तकी दावत अल मजलूम फइन्नहा लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाबुन। सही बुखारी की रवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुआज़ इब्ने जबल मजलूम की बद्दुआ से बचना, इत्तकी दावतल मजलूम, मजलूम की बद्दुआ से बचना, फइन्नहा लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाबुन, इसलिए कि मजलूम की बद्दुआ और अल्लाह के दरमियान कोई हिजाब, कोई आड़, कोई पर्दा नहीं होता, मजलूम की बद्दुआ सीधे अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में कबूल हो जाती। तो इसके ऊपर हमें गौर करना है, सोचना है, जुल्म चाहे अल्लाह के साथ हो वो भी दुरुस्त नहीं है, जुल्म चाहे अल्लाह को छोड़ करके बंदों के साथ हो वो भी दुरुस्त नहीं है, और जुल्म नाहक अगर किसी और मखलूक जानवरों के साथ हो वो भी दुरुस्त नहीं है। बड़ी मशहूर रवायत है, आपने बारह सुना होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम में एक औरत की चीखो पुकार का जिक्र किया, उसके बाद फरमाया उस औरत का जुल्म यह था कि उसने एक बिल्ली को नाहक तौर पर बांधा, उसको भूखे रखा, प्यासे रखा, बिल्ली म्याओ म्याओ करती रही, अपनी आवाज लगाती रही, यहां तक वो मर गई, और मुझे दिखाया गया कि जहन्नम में उसके चीखो पुकार की वजह से दूसरे जहन्नमी भी परेशान है, वो खुद परेशान है और उसके साथ साथ दूसरे जहन्नमियों की तकलीफ को भी उसने बढ़ा करके रखा है। तो जुल्म चाहे अल्लाह के साथ हो, चाहे इंसानों के साथ हो, हाकिम का रियायत के साथ हो, बंदों का आपस में हो, यह जायज और दुरुस्त नहीं है। आखिर में एक वाकया सुना करके, इस ताल्लुक से बड़ा इबरत अंगेज वाकया है, दिल चाहता सुना दूं, अपनी बात इंशाअल्लाह खत्म करूंगा। सऊदी अरब के एक आलिम दीन हैं डॉक्टर अब्दुर्रहमान उरैफी, उन्होंने अपनी किताब में उर्दू तर्जुमा जो है एक वाकया नकल किया है। कहते हैं कि एक मरतबा एक जगह पर मैं दर्स के लिए गया, जब मेरा दर्स मुकम्मल हुआ, सवालों जवाब की नशिश खत्म हो गई, एक शख्स मेरे पास आया, उसने कहा कि डॉक्टर साहब आप मुझे दुआ कर दीजिए। डॉक्टर साहब ने कहा क्या दुआ करूं, कहा कि ये मेरे हाथ में बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है और मैंने हकीमों से तबीबों से बहुत दवा इलाज कराया लेकिन यह मेरा मर्ज ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है और ज्यादा यह परेशानी बढ़ती हुई चली जा रही है। डॉक्टर साहब ने उसको दुआ किया लेकिन एक बात कही, यह जुल्म के अंजाम में मैं बयान कर रहा हूं, एक बात कही, कहा कि शायद तुमने किसी का हक मारा है, मेरा मसला उमूमी है, शायद तुमने किसी का हक मारा है। डॉक्टर साहब कहते हैं कि जब यह जुमला मैंने उससे कहा बड़ा तलख लगा, बहुत बुरा लगा उसको, उस साहेब सरबत आदमी था, अल्लाह ने उसको बहुत मालो दौलत से नवाजा था, वो मेरे सामने तो कुछ ना कह सका लेकिन जब पीठ फेर करके जाने लगा तो उसकी जबान ऐसी हिल रही थी, ऐसा महसूस होता था कि मेरी बात उसको लग गई है और वो मुझे कुछ बुरा भला कहते हुए जा रहा है। कहते हैं कि एक मर्तबा दूसरी जगह मेरा दर्स था, अभी मैं अपनी गाड़ी से उतरा ही था कि वो आदमी पहले से हाजिर था, वो मुझसे कहता है कि डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। मैंने कहा वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। कहा आप मुझे पहचानते हैं, फलां जगह आपसे मेरी मुलाकात हुई थी। हां पहचान हो गई, तारुफ हो गया। कहा मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूं। कहा ठीक है, दर्स मुकम्मल हो जाए अपनी बात तुम कह दो, अपनी रुदास सुना दो। कहने लगा डॉक्टर साहब मैं फला इब्ने फला हूं,
एक मरतबा मैंने आपसे दुआ की दरख्वास्त की थी, आपने दुआ तो मुझे किया लेकिन एक बात आपने मुझसे कह दी थी, वो मैं सोचता रहा, मेरे दिल को वो बात लग गई। बात ये थी कि आपने कहा था कि तुम्हारा मर्द इसलिए सही नहीं हो रहा है कि तुमने किसी का हक मारा है। हकीकत हाल ये है कि मेरा एक प्लाट था, मेरी एक जमीन थी, मैं वहां बंगला तामीर कराना चाहता था। मैंने मुहंदिस को बताया, इंजीनियर को बुलाया, तो उसने कहा कि सर ऐसा है कि आपका ये बंगला आपकी शायान शान आपकी इस जमीन में आपके इस प्लाट में नहीं बैठ सकता, हां अगर ये बगल वाला प्लाट आपको मिल जाता है तो आपका बंगला आपके शान के लायक हो जाएगा। कहता है कि डॉक्टर साहब मैंने पता लगाया कि वो किसकी जमीन है, पता चला वो जमीन एक बेवा औरत की है। मैंने अपने आदमियों को भेजा कि जाओ उससे कहो कि मुझे बंगला बनवाना है, ये जमीन तुम मुझे दे दो। उसके आदमी गए उसके घर पे और उस औरत से मिन्नत व समाजत किया, लेकिन वो मजबूर औरत थी। उसने कहा कि मैं बेवा औरत हूं, मेरे बच्चे हैं, मेरे पास यही एक प्रॉपर्टी है, एक जायदाद है, अगर मैं इसको बेच दूंगी तो मेरे लिए मसला खड़ा हो जाएगा, मैं इसको नहीं बेच सकती। वो आदमी कहता है कि डॉक्टर साहब जब उसने इनकार कर दिया बारह कहने के बावजूद, तो मैंने सोर्स का इस्तेमाल किया, इधर उधर हाकिमों को पैसे खिलाए और अपने सोर्स का इस्तेमाल करते हुए एक दिन मैंने कहा कि औरत मानने के लिए तैयार नहीं है, और कहा मेहमानों से मजदूरों से कि तुम इस पे काम शुरू कर दो, और इंजीनियर को कहा कि तुम नक्शा सही से बना करके पास कर दो। उसने नक्शा बनाया, इन्होंने काम शुरू कर दिया। जब उस औरत को पता चला कि मेरी जमीन पर कोई बुनियाद रख रहा है, मेरी जमीन वो गसब कर रहा है, हड़प कर रहा है, वो औरत आती थी और आने के बाद डॉक्टर साहब मुझे बहुत बुरा भला कहती थी और आसमान की तरफ हाथ उठा के कहती थी अल्लाह ताला इसका ऐसा कर दे वैसा कर दे। नतीजा यह हुआ कि आपने जो बात मुझसे कह दी थी, जो गलती मुझसे हुई थी, मुझे एहसास हो गया, और एहसास होने के बाद मैंने उस औरत का पता लगाया और उस औरत के घर गया, इधर मेरा बंगला बनकर के तैयार हो गया। मैंने उस औरत से बहुत मिन्नत समाजत की, कहा खातून खाना मेरी गलती को माफ़ कर दो, मैं इस मर्ज में मुब्तला हूँ और तुम्हारी ज़मीन की जो भी कीमत बनती है मैं उससे ज़्यादा लेने के लिए देने के लिए तैयार हूँ। चुनांचे उस औरत की समझ में बात आ गई और उसने कबूल कर लिया, और कबूल करने के बाद उसने आसमान की तरफ हाथ उठाया और कहा कि अल्लाह ताला तू इसकी गलती को माफ़ कर दे, मैं भी इसकी गलती को माफ़ करती हूँ। मामला हल हो गया। तो डॉक्टर साहब आपने जो जुमला कह दिया था बड़ा कड़वा था, लेकिन अलहक मुर्रुन, हक बात कड़वी होती है कभी किसी से कह दिया जाए, तो ये मर्ज आज मुझसे दूर हो गया, ये मामला मेरा सफा हो। तो मेरे भाइयों, जुल्म एक ऐसी चीज है कि उसका अंजाम ना कि आखिरत बल्कि दुनिया में भी आता है। हदीस ये पूरा कर दूं जो मैंने अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पेश किया था। कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह बिला शुबहा जालिम को मोहलत देता है, यहाँ तक कि जब उसको पकड़ लेता है तो उसको नहीं छोड़ता, फिर मोहलत नहीं देता है। रावी कहते हैं अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु कि सुम्मा क़रा, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयत करीमा पढ़ी, व कज़ालिका अख़्ज़ु रब्बिका इज़ा अख़्ज़ अल-क़ुरा व हिया ज़ालिमा, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी ज़ालिम बस्ती को पकड़ लेता है, आपका रब जब किसी ज़ालिम बस्ती को पकड़ लेता है, उस बस्ती के लोग जुल्म करने वाले हैं अल्लाह के साथ, अल्लाह के बंदों के साथ, अल्लाह की रियाया के साथ, तो इन्ना अख्ज़हु अलीमुन शदीद, तो बिला शुबहा अल्लाह रब्बुल आलमीन की पकड़ बहुत ज़्यादा सख्त हुआ करती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की पकड़ बहुत ज़्यादा सख्त हुआ करती है। उसकी गिरफ्त में जो आ गया, उसकी पकड़ में जो आ गया, तो फिर वो नहीं छूट सकता, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से यह मोहलत उसके लिए ख़त्म हो जाती है। तो मेरे भाइयों, ये हदीस पाक, ये वाक़या और जितनी बातें आपके सामने ज़िक्र की गई हैं, ये सब बहुत ही ज़्यादा इबरत अंगेज़ हैं,
ये किताब और सुन्नत की बातें हैं जिसके ऊपर हमें ईमान लाना ज़रूरी है, इसमें कोई कमी नहीं है, इसमें कोई कसर नहीं है। मैं आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूँ कि मैंने जितनी बातें किताब और सुन्नत की रोशनी में की हैं, सबसे पहले अल्लाह ताला हमें और उसके बाद सारे सामीन और सामियात को उसके ऊपर अमल करने की तौफीक अदा फरमाए। अल्लाह हमें जब तक ज़िंदा रखे इस्लाम पर ज़िंदा रखे, हमें उठाए तो इस्लाम पर उठाए। वो हमारे आबा वजदाद जो लॉकडाउन में या उससे पहले या उसके बाद वो मुहिदीन मुहिदात इस दुनिया से चले गए हैं, अपनी कब्रों में मदफून हैं, अल्लाह उनकी कब्रों को कुशादा फरमाए और उन्हें जन्नतुल फिरदौस के अंदर आला मकाम अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।